मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। मैं ले चलता हूँ आपको भोलेनाथ का, जहाँ अभिषेक कराना हो दुर्गा जी के मंदिर में। शंभू महादेव है, शंभू महादेव। वहाँ अभिषेक कराना बहुत बड़ा है, क्योंकि उसका पत्थर ग्रीन कलर का है। वो बहुत पुराना पत्थर, जैसे पन्ना पहनते, पन्ना के कलर का पत्थर है। तो चलिए आपको ले चलता हूँ दर्शन कराने, रात का बाबा नहाने का दर्शन। ओके, हर हर महादेव जय। लिंगम बाबा का श्रृंगार हो रहा है रात का, सोने का कहा जाता है। शयन में बाबा के ऊपर थोड़ा सा टीका रखा जाता है, बेलपत्र और एक मादार का माला और एक लोटा पानी रख दिया जाता है। कहा जाता है कि बाबा निकल के पानी पीते हैं। तो देखिए बाबा नहाने की तैयारी हुई, रात की तैयारी। हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ गंगे। और आपको यहाँ पे अभिषेक कराना हो तो मुझे बताइएगा, शंकर के लिए ब्राह्मण भी यहाँ पे मिल जाएंगे। सावन आ रहा है, पूर्णिमा के बाद सावन आ जाएगा। कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष में 2 बार जो आप कराना हो, खटंग भी कराना हो, जो भी कराना हो बताइएगा, आपके अभिषेक मैं करवा दूंगा। नमः शिवाय, नमः शिवाय। ओम जुषतं गंगरामहे सुगंधे पुष्टिवर्धनम उर्वारुकिव वंदना मृत्युर्मुक्षि। महादेव बाबा, बाबा देखिए तैयारी हो रहा है बाबा का, महादेव की नगरी है। बाबा दर्शन के महादेव है। बेलपत्रम में अपना बेलपत्र शिकारम। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। प्रणमामि सदा शीतलिंगम। हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ गंगे। महादेव श्री गणेश जी हैं भगवान, पांचों तत्व हैं इसमें। सूर्य भगवान साक्षी है, विष्णु भगवान भी है, सूर्य भगवान भी साक्षी इसमें। शीतलिंगम शीतलिंगम कन्ननामि सतोवितलिंगम। मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। जो आपको दिखाता हूँ, रियल का दिखाता हूँ। वहाँ उस मंदिर में अभिषेक कराना हो, सावन आने की तैयारी हो गया है तो अभिषेक कराना हो, तो वहाँ के पुजारी का नाम बताते रहो। ओम प्रकाश दुबे नाम है। पुजारी को संपर्क करिएगा, आपको बाल्टी लोटा व्यवस्था सब करा दिया जाएगा। वहाँ पंडित भी रहते हैं। दूध का कराना हो, गन्ना का कराना हो, कुसा से कराना हो, दही से कराना हो, शहद से कराना हो तो बता दीजिएगा, मैं आपका संपर्क करा दूँगा वहाँ पे। तो मेरा वीडियो शेयर करके लाइक करिए। हर हर महादेव।